अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं आपका होस्ट आदिल और आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर हम लायोट कंपनी के डीसी इन्वर्टर एयर कंडीशनर में जो एरर्स कोड आते हैं उनके बारे में आज हम डिटेल से बात करने वाले हैं। अगर दोस्तों आपके पास लायोट कंपनी का एयर कंडीशनर है, उसमें कोई एरर कोड आ जाता है, आपके घर हुआ है, आपके ऑफिस में है, या दोस्तों आप ऐसे टेक्नीशियन हैं, आपकी वर्कशॉप है, आपकी वर्कशॉप में कोई जो है ऐसी आ जाता है जो एयर कोड की वजह से ख़राब होता है, या इसके अलावा दोस्तों आप कहीं कंप्लेन अटेंड करने जाते हैं और वहाँ पर दोस्तों देखते हैं वो ऐसी एरर कोड की वजह से ख़राब होता है। तो अगर दोस्तों आपके पास एरर कोड लिखे हुए होंगे, आपको याद होंगे, तो दोस्तों आप उसका जो फॉल्ट है उसको ढूंढने में जो है 10 मिनट लगेगा, उसका जो फॉल्ट है वो ट्रेस करने में आसानी होगी। अगर दोस्तों आपको एरर कोड के बारे में नहीं पता होगा तो आप बजाय दोस्तों एक चीज़ चेक करने के पूरे एयर कंडीशनर को चेक करेंगे, जिसकी वजह से आपका काफ़ी टाइम भी ज़ाया होगा और आपको काफ़ी मुश्किलात भी होंगी। तो इसलिए दोस्तों कंपनियाँ ये इसलिए एरर कोड देती हैं जिसकी वजह से जो ऐसी टेक्नीशियन है उसको जो है फॉल्ट ढूंढने में आसानी हो। तो इसलिए दोस्तों आप इन एरर कोड को लिख लिया करें नोटबुक में, वर्कशॉप में, अपने मोबाइल में सेव कर लिया करें, ताकि फ्यूचर में दोस्तों आपको काम करने के दौरान कहीं भी जाएँ आप तो आसानी हो। तो आज दोस्तों हम लायोट में जितने भी एरर कोड आते हैं उनके बारे में आज हम डिटेल से बात करेंगे। अगर दोस्तों इनमें से कोई एरर कोड मिस हो जाए तो आपने नीचे दोस्तों कमेंट कर देना है, ताकि दोस्तों मैं आपके लिए वो भी ला सकूं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर न्यू हैं या इस वीडियो पर पहली बार आ रहे हैं तो इस वीडियो के नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब लिखो मिलेगा, आपने उस पर क्लिक कर देना है और साथ दोस्तों बेल आइकन भी होगा, आपने उसको भी प्रेस कर देना है, ताकि मेरी जो भी दोस्तों नई वीडियो आएगी उसका नोटिफिकेशन आपको उसी वक्त मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जी तो दोस्तों लायोट एयर कंडीशनर में जो एरर कोड आते हैं उनमें से पहला एरर कोड है वो E9 का है। अगर दोस्तों आपके एयर कंडीशनर में E9 का एरर कोड आ रहा हो तो उसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो इनडोर टू आउटडोर कम्युनिकेशन वायर का आएगा। तो दोस्तों आपने जो वायर लगी हुई है इनडोर टू आउटडोर इलेक्ट्रिसिटी की जो 3 कोर या 4 कोर होती है, उस वायर को दोस्तों आपने चेक करना है। ये कम्युनिकेशन फॉल्ट पर ये एरर कोड आ जाता है। तो दोस्तों वायर को आपने चेक करना है, अगर वो कमज़ोर हो चुकी है काफ़ी टाइम चलने के बाद, या दोस्तों वायर कमज़ोर है, इसके अलावा वायर जल चुकी है स्पार्किंग की वजह से या किसी और वजह से, तो दोस्तों आप उस वायर को चेक करें, अगर वो ख़राब है तो उसको आप चेंज कर दें, तो यह एरर कोड आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है वो E8 का है। अगर दोस्तों आपके लायोट डीसी इन्वर्टर एयर कंडीशनर में E8 का एरर कोड आ रहा हो, उसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो लो और हाई वोल्टेज का आएगा। अगर दोस्तों आपके वोल्टेज बहुत ज़्यादा लो हो चुके हैं तो तब भी ये एरर कोड आएगा। अगर दोस्तों आपके वोल्टेज बहुत ज़्यादा हाई अप हो रहे हैं या बहुत ज़्यादा कभी तेज़ आ रहे हैं, कभी लो आ रहे हैं, कभी ज़्यादा हो रहे हैं, तो तब भी ये एरर कोड आएगा। तो दोस्तों आप इसको ख़त्म करने के लिए आप एक स्टेबलाइज़र का यूज़ कर सकते हैं जो 4000 से 5000 वाट का होना चाहिए, तो ये एरर कोड आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है वो EC का है। अगर दोस्तों एयर कंडीशनर में EC का एरर कोड आ रहा हो तो उसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो लो गैस का आएगा, लो और हाई गैस का आएगा। अगर दोस्तों आपकी गैस जो है चार्ज करते वक्त ज़्यादा चार्ज हो चुकी है तो तब भी ये एरर कोड आ सकता है, या इसके अलावा दोस्तों अगर आपकी गैस लो हो गई है, कहीं से लीकेज हो रही है, तो तब भी ये एरर कोड आएगा। तो आप दोस्तों लीकेज को चेक करें, अगर कहीं से लीकेज है उसको बंद करें, तो उसके बाद गैस फिलअप करें, तो ये एरर कोड आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है वो E7 का है। अगर दोस्तों आपके लायोट एयर कंडीशनर में E7 का एरर कोड आ रहा हो तो उसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो कंडेंसर कॉइल सेंसर का आएगा। तो कंडेंसर के ऊपर दोस्तों एक सेंसर लगा होता है आउटडोर में, कॉइल सेंसर जिसको बोलते हैं, वो आपने चेक करना है। अगर वो ख़राब है या दोस्तों सर्विस के दौरान उसको जो है लगाना भूल गए, या उसका जो जैक प्लग वगैरह है वो अपनी जगह से उखड़ गया है, तो तब ये एरर कोड आ सकता है। तो दोस्तों आप उस सेंसर को चेक करें, अगर ख़राब है तो उसको आप चेंज कर दें। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है वो E6 का है। अगर दोस्तों आपके लायोट एयर कंडीशनर में E6 का एरर कोड आ रहा हो तो उसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो इनडोर कॉइल सेंसर का आएगा। तो दोस्तों इनडोर में जो कॉइल सेंसर होता है
एवापोरेटर के साथ लगा होता है उस सेंसर को हमने चेक करना है। अगर वो ख़राब है या सर्विस के दौरान टेक्नीशियन लगाना भूल गया है तो तब भी यह रिकॉर्ड आएगा। तो उस सेंसर को दोस्तों आप चेक करें, अगर ख़राब है तो उसको आप चेंज कर दें, तो यह रिकॉर्ड आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है वो E5 का है। अगर दोस्तों आपके लाइट डीसी इन्वर्टर एयर कंडीशनर में E5 का एरर कोड आ रहा हो तो उसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो टेम्परेचर सेंसर का आएगा, जिसको दोस्तों रूम सेंसर भी कहा जाता है। उस सेंसर को आप चेक करें, अगर वो ख़राब है या सर्विस दौरान टेक्नीशियन लगाना भूल चुका है तो तब यह रिकॉर्ड आता है। तो उस सेंसर को दोस्तों आप चेक करें, अगर ख़राब हो चुका है तो उसको आप रिप्लेसमेंट कर लें। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है वो E3 का है। अगर दोस्तों आपके लाइट डीसी इन्वर्टर एयर कंडीशनर में E3 का एरर कोड इनडोर फैन मोटर का आएगा, तो आप दोस्तों इनडोर में फैन मोटर जो होती है जिसको ब्लोअर मोटर भी कहते हैं उसको आप चेक करें। अगर उसकी स्पीड बहुत ज़्यादा स्लो हो चुकी है तो तब भी एयर कोड आ सकता है, अगर वो नहीं चल रही तो तब भी एयर कोड आएगा। तो उसको दोस्तों आप चेक करें, अगर ख़राब है तो उसको आप रिपेयर करवाएं। नेक्स्ट दोस्तों हमारे पास जो एरर कोड है वो E2 का है। अगर दोस्तों आपके एयर कंडीशनर में E2 का एरर कोड आ रहा हो तो उसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो वोल्टेज हाई एंड लो का आएगा। अगर दोस्तों आपके वोल्टेज हाई एंड लो हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा लो हो रहे हैं, तो तब भी एरर कोड आएगा। अगर कभी आ रहे हैं कभी जा रहे हैं तो तब भी एरर कोड आएगा। तो इसके लिए दोस्तों आपने स्टेबलाइज़र का यूज़ करना है, तो यह एरर कोड आपका ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों हमारे पास नेक्स्ट एरर कोड है वो E1 का है। अगर दोस्तों आपके लाइट एयर कंडीशनर में E1 का एरर कोड आ रहा हो तो उसका दोस्तों जो फॉल्ट आएगा वो इनडोर PCB किट का आएगा। इनडोर में दोस्तों जो PCB बोर्ड होता है उसको आप चेक करें, उसमें अगर वो ख़राबी आ चुकी है तो तब यह रिकॉर्ड आएगा। तो उसको दोस्तों अगर ख़राब है तो उसको रिपेयर करवा के दोबारा लगवाएं, तो यह रिकॉर्ड आपका ख़त्म हो जाएगा। तो ये थे दोस्तों लाइट डीसी इन्वर्टर एयर कंडीशनर के जो एरर कोड थे वो मैंने आपके साथ शेयर किए। अगर दोस्तों इनमें से कोई कोड मिस लगे आपको तो नीचे कमेंट ज़रूर करना है, ताकि दोस्तों मैं आपके लिए वो भी ला सकूँ। तो वीडियो पसंद आए तो वीडियो को दोस्तों लाइक ज़रूर कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं इस तरह की नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।